have couple of questions. Besides, I have got my own questions on, like, you did not cover that. That is the most important question from all of our Kolkata audience, since jurisdictional high court in Kolkata has already passed an order that Benami law is not a, does not have a retrospective operations, and Rajasthan High Court was also giving a support to it. Chhattisgarh High Court definitely is against this, and ultimately perhaps revenue has gone to Supreme Court and there is a stay in the operations. So we wanted to hear on this also. Yes. This is my own personal question. Yes. Before that, I would like to take some questions from the chat box. We have certain questions from the chat box. I will request the audience to open the chat box. Yeah, the audience may open the question at 11:45. Vivek, could you please help me in opening the chat box? The audience can open the chat box, and the first question is at 11:45 a.m. Yes, that is the first question from Uma Pandey. PMLA, the onus to prove is on accused. You already spoke about this, but still I wanted you to clarify. Under yes. PMLA, the onus to prove is on accused. What about under Benami law? Your turn, sir. Yes, sir. So thank you, Anup Saab, for summarizing in such a fantastic manner. I will be taking up the questions, and I will leave the questions which are duplicate ones. So audience, for the sake of speed, kindly open the chat box so that I need not repeat the question. So question, first question, I am taking up it as 11:45. Very good question from Uma Pandey ji. Under PMLA, the onus to prove is on the accused. It is because of the placement of section 24 in such a manner which is making it vague. I will discuss in detail section 24 of PMLA tomorrow when we will take up PMLA. Here under Benami law, since there is no such specific provision, that is how in the case of Pamela Bhardwaj, Honorable Tribunal has fantastically held, relying upon connecting PMLA with the judgments of Supreme Court. So a bridge has been created by Honorable Justice Manmohan Singh between the Supreme Court judgments and the PBPT Act. I had requested Honorable Justice Manmohan Singh, who has just been retired, to be part of our panel. Maybe for tomorrow he may accept our request. So that is how you can read Pamela Bhardwaj judgment, which says burden will be upon the IO. That is the common sense of the jurisprudence also says. Then Anita Katiaji is asking at 11:47, will land owned by companies on behalf of developers be Benami? Now Anil Katiaji, this is very, very important question. No unequivocal answer can be given, because it will depend upon the facts and circumstances of the case. If the land is owned by the companies in their own capacity, because what has happened, many infrastructure companies have been roped in, whereby the infrastructure companies owning the land through land aggregators, the land aggregated company has been treated as all Benami dummy companies, and their assets have been treated as Benami. So it will depend upon whether the agreement is such that the land owning companies are owning the land in their real capacity, they exercise the real dominion control, and it is merely a commercial arrangement between the two, then it will not be Benami. So little more factual appreciation will have to be done in this. Thanks, sir. Next question will be, I'll be taking up the next question. Sir, can I read? Yes, sir, please. Uma Pandey ji writing, can we cover the same transaction under Benami and PMLA? And if not, which one will prevail? If yes, then how can cover, because each act says that the present act overrides all other acts. Uma Pandey ji is again extending his question. Sir, your question is there at 11:48. That I have not taken up yet. Like 11:48, that Anil Katia is extending his question. The land has been bought by the funds advanced by the developer. Anil Katia ji's question, the land has been bought by the funds advanced by the developer. Anil Katia ji, again, Anil Katia ji, very good, nicely you have extended. I will remain strict to my earlier observations. And now I will remind you about the aspect which is given in P. Lilavati and DHFL matter from tribunal, that Manpre. Financing, mere funding will not make it Benami. So merely because advance is given, but otherwise the relationship between the two is different, not that if he is owning on our behalf, only a commercial arrangement between the two, it will not make it Benami. So it will again depend how the agreements are structured, how the rights and obligations are exercised by the respective parties, how the right over the land is specifically exercised by the other party. It has got independence or it has no independence. Yes, sir. Next question, please, sir. Uma Pandey ji is extending his question. Can we cover the same transaction under Benami and PMLA? And if not, which one will prevail? And if yes,
then how can cover back? Because each act says that the present act overrides all other acts. Okay, let me give you an example. If you are asking, as I said, it will depend upon what offences or series of offences we are doing. I will take one practical example over here. Suppose a person did smuggling, and suppose he earned some rupees 10 crores from smuggling. Now, out of the amount so earned, he discloses in his income tax return that I have earned from smuggling a sum of rupees 10 crores, and he files his income tax return. Now, what violations he has made? Maybe he has done some scheduled offence, but as far as these laws are concerned, unless this amendment which is made with effect from 1st August 2019, for the time you do not discuss that, so violations will be very minimal. But if I change the facts a little bit, out of rupees this 10 crores he earned by him, rupees 2 crores he shows as income from consultancy or income from trading, whatever. And out of rupees, and files the return and pays taxes on rupees 2 crores. And out of rupees 8 crores remaining left with him, 5 crores he gives to B Limited, his name is say R, and B Limited gives back share capital to R Limited, his company. And remaining 3 crores he sends abroad through Hawala to be deposited in his undisclosed bank account and stashed therein. What will happen now? Now, what are the violations? Let us calculate again. First of all, violation will be under income tax law because he has suppressed only 2 crore rupees he is utilizing, showing or paying tax thereon, 8 crore rupees he is suppressing. Now, there will be violation under PMLA because converting tainted money as untainted money, entire rupees 10 crores. Then he is committing violation under FEMA by sending the money abroad. He is committing violation under Black Money Act because he is having undisclosed bank account. So he is liable to pay tax thereon also. Then he is committing violation under Benami law also because he is giving rise to Benami shareholding. So that is how it will depend upon the facts and circumstances of the case. Then situation could be mutually exclusive also and cumulative also. Yes, sir. Next. Sir, we have a next question from Mr. Vikas Surana and good questions. Share capital raised in a company, it is being added under Section 68 of the Act. SSC opts for the now running Vivad Se Vishwas scheme. The shareholding is still in the name of the alleged bogus shareholders because they cannot change the name of the shareholders. Can provisions of Benami law will be applied? Sir, if you remember, you should read the provisions of especially Section 5, Section 6, Section 8. Of this Vivad Se Vishwas tak main isko kehta tha Vivad Se Vanprast to abhi ye Vivad Se Vishwas bhi keh sakte hain to Vivad Se Vishwas mein aap dekhenge 5 6 aur 8 agar padhenge usme saaf saaf likha hai ki no matter involved herein only wo jo matter hai sirf wohi matter nahi khulega aur matter involved kya hai yahan par matter involved ye hai ki iske upar kitna tax banta hai utna aapne pay kar diya to wo matter reopen nahi hoga और सेक्शन 8 में अगर आप जाएंगे तो कहेंगे कि जिस काम के लिए आपने ये फाइल किया है जिस बेनिफिट को लेने के लिए उसके अलावा कोई बेनिफिट कंसेशन नहीं मिलेगा तो बेनामी लॉ या कोई सा भी लॉ उसकी तो आपने नहीं कही कोई उसका तो कोई बेनिफिट नहीं मांगा आपने। अच्छा मैं एक और एक्सट्रीम एग्जांपल लेता हूं। एक जेंटलमैन कहते हैं कि मैंने साहब थेफ्ट किया 10 करोड़ रुपए कमाए और उससे रिलेटेड कहीं कुछ वो चल रहा है साहब झगड़ा चल रहा है कुछ अपील पेंडिंग है कुछ ऐसी बात है या उसमें कुछ मर्डर इन्वॉल्व था या फलाना था या धमकाना था अब उससे रिलेटेड आपने टैक्स पे कर दिया तो क्या आप ये कहना चाहते हैं कि सर आईपीसी में भी आपको कोई पूछने वाला नहीं होना चाहिए कि सर आपने कोई थेफ्ट की थी कोई मर्डर किया था कुछ नहीं तो आपका क्या इशू था कि 10 करोड़ के ऊपर टैक्स बनता है नहीं बनता वो रिजॉल्व है उसके अलावा कहीं और कुछ भी प्रिविलेज इम्यूनिटी कंसेशन बेनिफिट देने का प्रॉमिस कमिटमेंट इस एक्ट में नहीं किया गया है तो जस्ट बी केयरफुल 45I of Income Tax Act, which gives immunity by the power of immunity by the Settlement Commission, उसको भी जरा ध्यान से पढ़ लें। तो उसमें यही लिखा है कि जितना मैटर कवर्ड है उसी की बात होगी जो मैटर कवर्ड नहीं है उसकी बात होगी। Yes, sir, next question. There are many questions open before me. अगला question है, do child also includes adult, adopted or foster child? यस सर, इसमें 8 एक्ट्स दिए हैं जो कि एसोसिएटेड एक्ट्स हैं जिनको हम यूज कर सकते हैं। मैं उसका नाम आपके सामने ले लेता हूं कौन से एक्ट हैं कि अगर कोई डेफिनेशन जो सेक्शन 2 में डेफिनेशंस दी हुई हैं सेक्शन 230 कहती है कि अगर कोई डेफिनेशन 231 आई विल रीड इट बिफोर यू सेक्शन 231 ऑफ पीवीपीटी एक्ट
words and expressions used herein not and not defined in this act but defined under eight acts now आठ एक्ट है मैं नाम लेता हूं उनका in Indian Trust Act Indian Succession Act Indian Partnership Act Income Tax Act Depository Act Prevention of Money Laundering Act Limited Liability Partnership Act and Companies Act shall have the same meanings respectively assigned to them in those acts तो आपको उन एक्ट में देखना है इसका क्या मीनिंग है अब आप कहेंगे साहब उनमें से कहीं नहीं दिया तो आप जनरल आप कहते हैं कि सब दोनों एक्ट में कॉन्ट्राडिक्शन है फॉर एग्जांपल चाइल्ड का मीनिंग इंडियन सक्सेशन एक्ट में कुछ और दिया है इनकम टैक्स एक्ट में कुछ और दिया है तो सर वापस आ जाइए कॉन्टेक्चुअल मीनिंग देखिएगा गोइंग फॉलोइंग द गोल्डन रूल ऑफ इंटरप्रिटेशन कॉन्टेक्चुअल मीनिंग भी नहीं क्लियर होता इस सेक्शन में दूसरी सेक्शन में देखिए वहां भी क्लियर नहीं होता तो साहब फिर जेनेरिक मीनिंग देखिए उसका फिर देन एक बेनिफिट ऑफ After you finish, I'll have one question, sir. Sorry? I have one. After you finish to this chat box, I will have two issues to discuss with you, sir. Two questions. Okay, sir. Okay. So, अभी chat पूरा कर ले, sir. Chat में जितने हैं. लिखा हुआ है. Ah, form reason to believe to initiate proceeding under section 24(1). Can FIR forms reasons to believe to initiate proceedings? It could be FIR. It could be complaint. It could be reference material. It could be anything. It could be anything. लेकिन reasons to believe के लिए जो fundamental concept है, इस concept को जिस तरह से हमारी authorities ने लिया है, शायद वो misdirected हैं। मैं with due respect मैं ये बात कह रहा हूँ। होना क्या चाहिए कि reasons to believe में एक cause and effect का relationship होना चाहिए। कि जिस base पे आप ये कह रहे हैं कि साहब ये circumstances ये कहते हैं कि ऐसा offence हुआ है, तो offence होने का तो proof नहीं चाहिए reason record करने का। लेकिन जिस सर्कमस्टेंसेस की आप बात कर रहे हैं उसके एग्जिस्टेंस का प्रूफ होना चाहिए जैसे आप ये कह रहे हैं कि सर ये सर्कमस्टेंसेस ये कह रहे हैं कि ये जो जेंटलमैन है ये बेनिफिशियल ओनर है इन्होंने बेनिफिट उठाया है तो हो सकता है वो प्रॉपर्टी बेनामी है या नहीं है इसका प्रूफ नहीं है लेकिन वो जेंटलमैन है जो उस प्रॉपर्टी से बेनिफिट उठा रहे हैं इसका प्रूफ तो होना चाहिए इसकी एविडेंस तो होनी चाहिए तो ही रीजन बनेंगे वो आप एफआईआर के फॉर्म में भी हो सकते हैं किसी मटेरियल के साथ हो सकते हैं इसके बारे में एक बहुत बड़ा जजमेंट है सीमा गर्ग का जजमेंट पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट का जजमेंट जिसमें कि रीजंस टू बिलीव को बहुत अच्छे से दोबारा डेवलप किया है वो क्या रहा है इनिशिएटिंग ऑफिसर क्या कर रहे हैं साहब इनको हम जब रीजंस टू बिलीव के इनकम टैक्स के रीजंस देते हैं तो साहब ये कहते हैं देखो ये इनकम टैक्स लॉ अलग है और बेनामी लॉ अलग है तो हम कहते हैं बहुत अच्छी बात है साहब लेकिन जो मटेरियल यूज कर रहे हैं वो मटेरियल यूज कर रहे हैं जो इनकम टैक्स प्रोसीडिंग्स में गैदर किया है तो दे आर ब्लोइंग हॉट एंड कोल्ड टुगेदर आई मीन चित भी मेरी पट भी मेरी ऐसा नहीं हो सकता या तो कुछ छोड़ो आप फ्रेश मटेरियल गैदर करो और आप वहां से मटेरियल उठा रहे हो तो जो इनकम टैक्स प्रोसीडिंग्स में ऑलरेडी एडिशन डिलीट हो चुकी है उसको भी लो साथ में और वो रीजंस टू बिलीव की कॉन्सेप्ट है क्योंकि इनकम टैक्स लॉ काफी पहले से इवॉल्व हो चुका है तो वहां बहुत सुप्रीम कोर्ट के जजमेंट्स भी हैं राइट फ्रॉम कलकत्ता हाईकोर्ट का जजमेंट जो ले लीजिए वो जो सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचा था लखमानी मल मेवलदास लीजिए और बहुत से जजमेंट्स हैं वो ले लीजिए तो इन सब जजमेंट ने इतना अच्छा रीजनिंग एक्सप्लेन किया उनको लीजिए ना उसमें कॉन्सेप्ट रिमेंस है वेदर इट इज बेनामी लॉ और व्हाट तो सीमा गर्ग के बारे में हम कल बात करेंगे पीएमएलए में कॉन्टेक्स्ट में रेंडर किया हुआ जजमेंट तो इस सुहाना जी का क्वेश्चन है कि बेटा और बहू के नाम से यदि प्रॉपर्टी रजिस्ट्री होती है तो बहू वाला पोर्शन है वो क्या बेनामी माना जाएगा या क्या होगा व्हाट इज द इशू दिस क्वेश्चन इज प्रॉपर्टी रजिस्टर्ड अंडर द नेम ऑफ सन एंड डॉटर इन लॉ इज डॉटर इन लॉ अलाउड और हर पोर्शन विल बी ट्रीटेड एज बेनामी नाउ आई एम प्रिज्यूमिंग द फैक्ट कीर्ति सुराना जी मैं प्रिज्यूम कर रहा हूँ कि प्रॉपर्टी जो ली गई है जो जेंटलमैन ने ली है पेमेंट उन्होंने की है और वो अपने आप को ओनर क्लेम कर रहे हैं अगर वो ओनर क्लेम कर रहे हैं तो जहां तक सन की बात है तो सन के केस में तो एग्जेम्पशन मिल गई लेकिन डॉटर इन लॉ के नाम से अलाउड नहीं है तो आपने उनके नाम से उतना बेनामी रखा है तो वो पोर्शन बेनामी माना जाएगा और अगर वो सन ही ले रहा है अपने पैसे से तो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है आप ये मान लीजिए कि आपने सन को गिफ्ट कर दी तो सन भले ही फिर अपनी वाइफ के नाम से रखे प्रॉब्लम क्या है प्रॉब्लम ये हो रही है कि हम पूर्ण समर्पण नहीं करते हैं हम ड्यूअलिटी क्रिएट कर रहे हैं कोई चीज है उसको होने नहीं देते कोई चीज नहीं है उसको ना होने नहीं देते तो कोई चीज है या कोई चीज नहीं है इसमें आ जाओ आपने सन के नाम से ले लिया तो गिफ्ट मान लो ना आपने सन को गिफ्ट कर दिया बात खत्म हो गई वो अपनी वाइफ के नाम से ले सकता है क्या प्रॉब्लम है जी नेक्स्ट क्वेश्चन
सर ये कमिंग बैक टू द एग्जांपल ऑफ दिस शेयर कैपिटल थिंग यू इनिशियली सेड आर आर लिमिटेड एंड बी लिमिटेड मालूम था आप शेयर कैपिटल में इतना सस्ता नहीं छोड़ेंगे हमें नहीं सर बहुत दिन बाद आपको पकड़ा गया है सर आज जूम पे कैसे छोड़ और रिट्रोस्पेक्टिविटी पे भी सर मैं अभी तक बाध्य हूं रिट्रोस्पेक्टिविटी पे भी मैं, अपने विचार रिट्रोस्पेक्टिव का सवाल आपके इस विचार सुनने के बाद ही करूंगा सर उसके पहले नहीं करूंगा ऑन द शेयर कैपिटल थिंग आई हैव अ व्यू ऑफ कोर्स यू सेड कि सर्च में आर ने डिक्लेरेशन दे दिया 25 करोड़ का बी लिमिटेड ने को पैसा दिया था बी लिमिटेड शेयर होल्डर बन गया हमारे आर लिमिटेड and this may lead to Benami and of course you have left it open ki wo share capital share certificate hi attach kar sakta hai Benami mein ki ultimate property of R limited ja sakta hai there is still a question of course this question may be abhi aage agar vibhag isko lifting of corporate veil tak jata hai ya jo substance over form income tax hum log use karte hain wo supreme court mein bhi Benami mein bhi chalta hai so that I don't know what will supreme court hold the view but initial So these are still open questions. I mean, anybody's guess. But the basic question that I'm saying, raising is, sir, if R is offering in his hands, what we say R has generated the money and R has introduced in R Limited using B Limited as a platform. So jo do limbs hai, jiska paisa hai, wo ultimate beneficiary hai ki nahi. Hamare yahan ek case hua tha, wo name. To humne kya kiya, sir? R ne offer kar diya, tax de diya. आर लिमिटेड अल्टीमेटली वो मांगा हमको बीपीओ ने तो हमने उसको 6 महीना दिखाया कि जो आर लिमिटेड में पैसा आया है वो आर लिमिटेड ही यूज कर रहा है उसने ऑफिस खरीदी है वो भाड़ा एंजॉय कर रहा है वो डेप्रिसिएशन ले रहा है वो बिजनेस कर रहा है आर पर्सी इज नॉट द अल्टीमेट बेनिफिशियल यूजर सर एंड देन आई हैड अ बिग फाइट आई थिंक अभी तक वो मान के बैठा हुआ है सो व्हाट इज योर व्यू आई वांट टू शेयर दिस सर Actually, मैं अभी आपने कहा कि मेरा व्यू ऐसा है इनफैक्ट दिस क्वेश्चन इज रिट लार्ज ओपन स्टिल लॉ इज स्टिल इवॉल्विंग मैं तो अब तक जो थॉट्स आ रही है मैंने दोनों थॉट्स आपके सामने रखी हैं right. ये भी कहती है मैं दूसरी थॉट रखता हूँ आपके सामने कि भाई जो शेयर्स हैं ये शेयर्स बेनामी सेट हो गए क्योंकि शेयर्स तो अल्टीमेटली प्रॉपर्टी है क्योंकि प्रॉपर्टी इसलिए है क्योंकि वो शेयर्स आर ट्रांसफरेबल उसमें बी के राइट्स हैं बी कैन एक्सरसाइज हिज राइट्स थ्रू कोर्ट ऑफ लॉ भी अगर अपनी पे आ जाए तो शेयर्स he can exercise, he can participate in the meeting and all that. Others could have thought says कि नहीं सर वो तो paper asset है, वो तो इस मुद्दे से create ही नहीं की गई कि साबो को shares बने, वो तो सर paper issue किए गए हैं। अब ये बड़ा controversial issue है, क्योंकि बेनामी law की concept इस base पर आधारित है कि जो चीज नहीं है अगर वो दिखाई जा रही है तो वही बेनामी है। ये वाली बात भी thought भी है, paper asset वाली बात भी है। तो I think at this forum we can leave it at this stage, let the law That is fine, sir. मैं तो ये जो offering वाला जो basic question बोल रहा था, अगर R offer करता है, we try to structure it this way कि जिस company में share capital आया है, वो company बोलता है कि मेरा पैसा और ultimate beneficiary भी उसी company की balance sheet में है, then Benami का invoking हो जाता है। But उसको offer करता है R और उसको application of fund R limited में दिखाता है, तो sir ये Benami का पहले से ही हम एक limb काट देते हैं कि जिसने पैसा दिया ultimate user वो है ही जो पैसा आया है वो पैसा का बेनिफिशियल यूजर आर नहीं आर लिमिटेड ही है सर यस एंड व्हाट अबाउट एसेट एसेट का यूजर कौन है वो जो एसेट क्रिएट किया शेयर आर लिमिटेड की कंपनी वो बिजनेस कर रहा है अपना स्टॉक हम शेयर कैपिटल अपनी वर्किंग कंपनी का यूज कर रहा है शेयर्स जो शेयर्स बी लिमिटेड को इशू किए मैं उसकी बात कर रहा हूं हाँ तो so you restrict to B limited नहीं ultimate beneficiary से R limited का कौन है हाँ if you are talking of to restricting to the share holding yes the share certificates issued to B limited and then you left it open देखो वो तो then I वो तो सर मैंने भी कहा था कि जो जो asset R के पास वापस आ गई that is not proceeds of assets वो proceeds of assets है ही नहीं क्योंकि asset तो अभी भी exist कर रही है B के पास वो तो आर लिमिटेड इज इंडिपेंडेंट कंपनी लीगल ज्यूरिस्टिक पर्सन सिंस इट इज अ लीगल ज्यूरिस्टिक पर्सन इस बारे में भी सुप्रीम ऑनरेबल ट्रिब्यूनल हैज टेकन अ व्यू ऑलरेडी देयर इज अ जजमेंट अवेलेबल आई विल गिव द नेम ऑफ द जजमेंट तो वो एक इंडिपेंडेंट इसमें भी है डीएचएफएल वाले मैटर में भी है इसमें सर और एक क्या बात है आर ने तो पैसे लगाए थे 12-13 में और वो जो पैसे लगा के हमने ऑफरिंग कर दिया सेटकॉम में हो चाहे विंग में हो चाहे रिटर्न में हो उसके बाद वो शेयर बायबैक हो गया हमारा 13 में और जो बाइबैक किया है वो आर ने नहीं किया है
आपको अल्फा बीटा गामा में किया है तो अब इसमें वो आर कहां से अल्टीमेट बेनिफिशियरी ऑफ फंड बोला जाएगा सर? अल्फा बीटा गामा है इसमें मैं दो बातें बोलूंगा, दोनों सिचुएशन ले लेते हैं कि आज बी के पास एग्जिस्ट करता है शेयर, दूसरा आज बी से आर के पास चला गया शेयर, तीसरा आर से भी वो अल्फा बीटा गामा के पास चला गया, तीनों ले लेते हैं। आर पे आया ही नहीं, बी लिमिटेड से आर पे आया ही नहीं, अल्फा बीटा गामा पे चला गया, तीनों ले लेते हैं सिचुएशन। जी सर, बी का सवाल है अल्टीमेटली अंडरलाइन क्वेश्चन विल बी वन कि जब कोई खुद ही मान रहा है कि मैंने 10 करोड़ रुपए दिए उसके बदले में चेक आया है तो कोई भी अथॉरिटी ये क्यों मानेगी कि उसका बेनिफिशियल राइट आपने उसको दे दिया 10 करोड़ रुपए के साथ साथ, आपने फ्री तो नहीं बांटा, आपने 10 करोड़ रुपए दिए, आपने चेक लिया है तो उसका मतलब आप जो राइट्स एक्सरसाइज कर रहे हैं वो आज भी आप शेयर्स के ऊपर राइट तो एक्सरसाइज कर रहे होंगे। आज आप कंपनी में कोई ऐसी चीज दिखा दीजिए कि बी के हिसाब से कंपनी चली हो, बी का कुछ बेनिफिट हुआ हो, बी को डिविडेंड मिला हो, बी के कुछ कॉन्ट्रैक्ट साइन हुए हो या अल्फा बीटा गामा के हुए हो, सारा कुछ आर का चल रहा होगा, आर की ही फैमिली कंट्रोल्ड कंपनी होगी, सो द सर्कमस्टांसेस विल बी मोर वेटी शोइंग आर्स कंट्रोल एंड डोमिनेशन। So you are now arguing on substance over form argument again, sir. ये substance over form वाला आप ले जाएगा विभाग सुप्रीम कोर्ट तक, तब जाके ये issue sort out होगा। Strictly technically speaking, as you said, sir, ये नहीं आ सकता है। But ये substance over form या even lifting of four quarter veil में they can go further. Actually, sir, Unami law की concept इसी concept पे आधारित है that कि जो चीज है वो नहीं दिखाई जा रही है और जो दिखाई जा रही है वो नहीं है। The whole idea of binomial law, we must awaken ourselves. Time change हो गया है, believe me, सब law को अगर आप मिला के पढ़ोगे तो time has changed. जो पहले courts view किया करते थे चीजों को वैसे view नहीं करते हैं, burden of proof का concept courts ने different मान लिया है, जहां भी arise होता है reasons to believe को बाकी सब चीजों को अलग तरीके से पढ़ा जाता है, तो courts substance over form को ही लेकर चल रहे हैं, abstract justice को सामने लेकर चल रहे हैं। That's right. As a lawyer, we can make hardest of efforts, but we should not close our eyes from the hard realities we are going to face in time. No, these are just the argument. Jo koi first jata hai, tab we create such arguments. We cannot plan it this way, of course. We must take, and of course, law is evolving. As I am always concluding with that, this sentence only, law is evolving. Sir, abhi aapne ko property consideration wala jo aapne baat ki hai, कि हमने अगर गुड फेथ में कोई से प्रॉपर्टी खरीदिया है, इसमें मेरा कहना है कि if I have given him the consideration, तो वो जो confiscation attachment बनाने का, तो once I have paid, तो फिर मेरा property confiscation नहीं, the amount that I have paid to the seller, उसका bank account से उसका पैसा confiscate हो जाता है ना सर? Why should my property go? बहुत important बात है, मैं दो तीन चीजें आपके सामने रखना चाहूंगा यहाँ पर। सबसे पहले हमें सेक्शन 6(1) को नहीं भूलना चाहिए। बेनामी लॉ बार्स द कॉन्सेप्ट ऑफ यू टर्न, इट सेज नो यू टर्न इज अलाउड। आपने भूल के भी भूल कर दी, बेनामी ट्रांजेक्शन कर दिया, तो उसका कोई भी ट्रांसफर वॉइड है, नंबर वन। नंबर टू, ओनली एक्सेप्शन इज गिवन टू बोनाफाइड परचेजर, तो यानी कि बोनाफाइड परचेजर की कॉन्टेक्स्ट होगी तभी सिर्फ प्रोसीड्स ऑफ क्राइम को देखा जाएगा, सॉरी प्रोसीड्स ऑफ सेल को देखा जाएगा। अगर वो बोनाफाइड नहीं है ट्रांजेक्शन तो वो प्रॉपर्टी भी अटैच हो सकती है, प्रोसीड्स पे वो जब ही आएंगे जब वो बोनाफाइड ट्रांजेक्शन होगा। तीसरी बात, सेक्शन 24(3) को बड़ा केयरफुली ड्राफ्ट किया है इनफैक्ट, बट शायद वो ड्राफ्ट करते टाइम उतनी क्लैरिटी नहीं थी जितनी थोड़ी सी और चाहिए थी, तो इसलिए आईओएस उसको ठीक से नहीं पढ़ रहे हैं। तो अकॉर्डिंग टू माय अंडरस्टैंडिंग द लॉ इज क्लियर एंड अपीलेट ट्रिब्यूनल हैज हेल्ड कि 24(3) को जब आप पढ़ोगे कविता इंफ्रास्ट्रक्चर का, अगर आप जजमेंट पढ़ेंगे तो उसमें साफ-साफ लिखा है कि 24(3) में 3 कंडीशंस हैं। 24(1) में तो आपको सिर्फ ये देखना है बेनामीदार कौन है, लेकिन 24(3) पास करते टाइम आपको ये देखना है कि हु इज द पैदा द प्रॉपर्टी हेल्ड बेनामी इन द पोजीशन, तो जिसके पोजीशन में है क्या वो बेनामी होल्ड कर रहा है या वो बोनाफाइड परचेजर है। अगर वो बोनाफाइड परचेजर है नो 24(3), अगर वो भी बेनामी होल्ड कर रहा है तो आप 24(3) पास करेंगे और बेनामी प्रॉपर्टी को अटैच कर देंगे, अदरवाइज सिर्फ प्रोसीड्स को अटैच करेंगे आप। फिर वो बोनाफाइड मेलाफाइड सब्जेक्टिविटी गो टू द हाईएस्ट कोर्ट डिस्क्रिशन वकालत चलेगी सर, आपका रोल यही आता है ना जिनेश भाई। सर आप कहेंगे अभी हमको थोड़ा रिट्रोस्पेक्टिविटी पे थोड़ा ज्ञान दीजिए तो देन आइए। सर हाँ, वो रिट्रोस्पेक्टिव ऑपरेशंस के बारे में थोड़ा सा बताइए सर। ये ना ये एक ऐसा दर्द है कि बिना मांगे सबको मिला और नॉट ओनली मिला है, जिसने दिया है उसको भी दर्द है, देने वाले को भी दर्द है, लेने वाले को भी दर्द है, और जो देख रहा है उसको भी दर्द हो रहा है कि मैं क्या करूं। अब मैं एक एक करके बताता हूं। सबसे पहले देने वाली सरकार ने दर्द दे तो दिया, उनको लग रहा है यार ज्यादा दे दिया दर्द, अब वापस भी नहीं ले सकते, तो वो चुप बैठी है, अभी सब देख रही है कि सब दर्द में है। अब दूसरी आ जाओ जिसको मिला है दर्द, हमारे तो हाथों के तोते उड़ गए। जिन लोगों ने, चलो जिन्होंने अनसरप्लस ट्रांजेक्शन किया, समझ में आती बात,
किन लोगों ने, जैसे मेरे सामने क्वेश्चन आ रहे हैं, सर फादर ने, डॉटर लॉ सनील लॉ के नाम से लिया है, दो ब्रदर्स ने मिलकर प्रॉपर्टी लिया है, मैं ऐसे एग्जांपल रखूंगा जहां दो ब्रदर्स ने मिलकर प्रॉपर्टी ली, बेनामी हो गई क्योंकि एक ब्रदर के नाम से रजिस्ट्री थी, उनको तो दर्द है ही है। अब साहब इनकम टैक्स डिपार्टमेंट, इनको चूंकि एनफोर्समेंट का काम है, इनके पास टारगेट है, ये तो लॉजिक पर जा ही नहीं रहे, राइट। कोर्ट, कोर्ट क्या करे, क्योंकि सरकार का सारा प्रोजेक्ट ही खत्म हो जाएगा, इसलिए कोर्ट भी कंफ्यूज है, इसलिए डिफरेंट जजमेंट्स आ रहे हैं। अब वो कोर्ट के जजमेंट की मैं बात करता हूँ। सबसे पहले निहार का जैन का जजमेंट आया, बहुत बड़ा जजमेंट है, लेकिन बेनामी लॉ का डिस्कशन कहाँ है, कहीं नहीं। पूरे लॉ में बेनामी लॉ के हिसाब से रिट्रोस्पेक्टिव है नहीं, वो तो बता दो, पूरा जुरिसप्रूडेंस दे दिया साहब विद ड्यू रिस्पेक्ट टू द ऑनरेबल कोर्ट, वो कहाँ है डिस्कशन। जस्टिस कोशी के जजमेंट की डिस्कशन करते हैं छत्तीसगढ़ हाईकोर्ट, वेरी गुड जजमेंट, उन्होंने कहा है कि यस रिट्रोस्पेक्टिव होना चाहिए, बट एक चीज मिस कर गए, वो मैं बताता हूँ। उन्होंने भी रीजनिंग देते टाइम कि क्यों होना चाहिए रिट्रोस्पेक्टिव, जिसको लेना चाहिए था नहीं लिया, जिसको नहीं लेना चाहिए था वो लिया, दो इट इज ए रीजन जजमेंट, बट स्टिल देर वर समथिंग पेंडिंग। गणेश डीलकॉम ने कहा है नो रिट्रोस्पेक्टिविटी, उसमें दो चीजें मिस की। सबसे पहले तो सेक्शन 13 को कैसे इंटरप्रेट करना है, नंबर वन। नंबर थ्री, वर्ड हेल्ड को कैसे इंटरप्रेट करना है, उस वर्ड हेल्ड का क्या होगा। द वर्ड हेल्ड इज मेकिंग इट कंटेनिंग ऑफेंस। आई कैन गिव यू विद द हेल्प ऑफ एग्जांपल, जो वर्ड हेल्ड की प्रॉब्लम आने वाली है उसको इंटरप्रेट करना जरूरी है। अब सबके सब पहुंच गया सुप्रीम कोर्ट, गणेश डीलकॉम पहुंच गया सुप्रीम कोर्ट, तो अब तो सुप्रीम कोर्ट से पहले तो कुछ फैसला होगा ही नहीं सर। अब सुप्रीम कोर्ट से पहले सरकार को फैसला लेना पड़ेगा, पॉलिसी डिसीजन लेना पड़ेगा कि क्या करना है। सुप्रीम कोर्ट भी गाइडेंस वहीं से लेगा, क्योंकि वर्ड हेल्थ तो उसको रिट्रोस्पेक्टिव बनाने की कोशिश कर रहा है, लेकिन 13 एब्सर्ड रिजल्ट्स प्रोड्यूस कर रहा है, तो एक डोवटेलिंग करनी पड़ेगी अब कैसे करना है। दो, मेरे ख्याल से अब ऑफेंस का टाइम तो निकल गया, पुराने ट्रांजेक्शन में से टाइम लिमिट निकल चुकी है, 2019 में टाइम बार्ड हो गए पुराने ऑफेंसेस, अब तो नए ऑफेंसेस की बात होगी। तो हो सकता है सुप्रीम कोर्ट ये कह दे कि ट्रांजेक्शन तो हो ही सकते हैं, आप बेनामी प्रॉपर्टी अभी भी क्यों होल्ड कर रहे हो, क्योंकि जब आप कहोगे साहब हमें क्या पता, अरे पता क्यों नहीं था, जब 2016 में फाइनेंस एक्ट आया था उसमें 290 में एक आपको बेनिफिट दिया था, विंडो दी थी कि आप बेनामी ट्रांजेक्शंस को ठीक कर लो, आप उस पर टैक्स पे कर दो, हम इन्वेंटरी दे देंगे, आपने क्यों नहीं किया, व्हाई आर यू कंटिन्यूइंग टू होल्ड बेनामी प्रॉपर्टीज। तो हो सकता है ये वाला व्यू आ जाए सुप्रीम कोर्ट से, हम प्रोसिक्यूट नहीं करेंगे लेकिन बेनामी तो बेनामी है, अदरवाइज कुछ लोग तो बेनामी होल्ड करेंगे और नए वाले लोग नहीं कर पाएंगे, तो डिस्टिंक्शन हो जाएगी, डिस्क्रिमिनेशन हो जाएगी। तो बड़ा डाइजी इशू बना हुआ है आज की डेट में, आई डू नॉट नो हाउ द कोर्ट्स आर गोइंग टू हैंडल इट एंड व्हाट इज गोइंग टू बी द पॉलिसी रिस्पांस फ्रॉम द गवर्नमेंट। सर ये आई विल रेज दिस बेसिक एक चीज कि ये ऑन दिस रिट्रोस्पेक्टिविटी आई थिंक तुषार मेहता जी ये कोई सुप्रीम कोर्ट का, आई एम फॉरगेटिंग इन व्हिच केस ही रेज दिस कांसेप्ट आफ्टर व्हिच सुप्रीम कोर्ट इज स्टिल क्वाइट ऑन दिस अभी तक। On this concept of continuing crime, I also discussed with some international consultants on this issue. Sir, हमने 2012 में कोई property acquire की, 2016 में जो आया। PML context नहीं है, it is in PML context. Right. This was in context of PML a continuing crime. If I am enjoying the fruits of the property, even today, a date after which the law has come into force. Which I had acquired prior to the law, which law had come into, तो criminal law तो कभी लग नहीं सकता है, तो इस context में लोग बोलने की वो नहीं लग सकता है, but if I am enjoying the fruit of that property even today, that crime is still continuing. So sir, similarly Benami में भी अगर ये view लो कि आपने 12 में property ली, 16 में law आया, चलो out निकल गया मान लीजिए कहते हैं, but वो property हम आज भी hold कर रहे हैं, I am enjoying the fruits of that property today, is the crime continuing? And ये जो continuing crime का concept है, is it limited to only criminal law? और दिस कंटिन्यूइंग क्राइम का भी मतलब उसमें खाली हमको सजा मिलेगी कि प्रॉपर्टी भी जाएगी कि दोनों जाएगा, बिकॉज़ बेनामी में दोनों एंगल है, दोनों, एक तो प्रॉपर्टी जाए सिविल फिस्कल वाला भी मामला है और आपको जेल भी भेज देगा क्रिमिनल भी बात, तो दोनों में से कंटिन्यूइंग क्राइम का कांसेप्ट अभी हमको इंटरनेशनल भी अभी समझ में नहीं आ रहा, बट देन पीपल आर सेइंग इन देयर वेस्टर्न कंट्रीज आल्सो दिस कांसेप्ट डज एग्जिस्ट। जी, सो व्हाट इज योर व्यू ऑन दिस, ऑफ कोर्स सुप्रीम कोर्ट इज येट टू डिसाइड, बट व्हाट इज योर, व्हाट डू यू टेक। सबसे पहले मैं पीएमएलए से शुरू करता हूं सर। पीएमएलए में क्या है कि वहां कंटिन्यूइंग ऑफेंस का सिस्टम कुछ और है, क्योंकि वहां शेड्यूल्ड ऑफेंस होता है पहले, और शेड्यूल्ड ऑफेंस से प्रोसीड्स ऑफ क्राइम जनरेट होती हैं, तो दैट प्रोसीड्स ऑफ क्राइम का एक्वायर करना, दैट वेरी एक्विजिशन ऑफ प्रोसीड्स ऑफ क्राइम इटसेल्फ इज एन ऑफेंस इन इटसेल्फ अंडर सेक्शन 3। तो इसलिए जब वहां इशू ये अरोज हुआ कि जब इस जो जिस एक्टिविटी से हमने प्रोसीड्स अर्न की थी, वो एक्टिविटी जब प्रोसीड्स अर्न की थी उस टाइम शेड्यूल्ड ऑफेंस नहीं था, शेड्यूल्ड ऑफेंस की लिस्ट में वो बाद में आया, फॉर एग्जांपल वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट, तो इसलिए चूंकि प्रोसीड्स पहले से थी तो आप उस पर नहीं अप्लाई करोगे। तो तुषार मेहता साहब ने या जो भी प्रोसिक्यूशन की तरफ से आर्ग्यू कर रहे थे, उन्होंने ये कहा कि नहीं साहब, आप चूंकि प्रोसीड्स को कंटिन्यू कर रहे थे तो आप वो ऑफेंस तो कंटिन्यू कर रहे थे, कंटिन्यू कर रहे हो, और सडनली वो ऑफेंस बन गया, तो आप उसके दायरे में, राइट। तो अब जो यहां ऑफेंस को बाइफर्केट किया हुआ है, ऑफेंस अलग किया हुआ है, प्रॉपर्टी अलग की हुई है, तो ऑफेंस का तो टाइम लिमिटेशन खत्म, अनलेस दिस
कंटिन्यूइंग ऑफेंस की नई बात लेकर आ जाएं, जो कि आपसे सुन रहा हूं मैं, जो कि वन ऑफ माय हु इज डीलिंग इन क्रिमिनल लॉ, ही सेज कि नहीं ऑफेंस तो टाइम बार्ड हो गया, बट सिंस यू आर कंटिन्यूइंग टू होल्ड द प्रॉपर्टी, तो नई वाली डेफिनेशन जो है 29A की वो लग सकती है आपके ऊपर और इसको बेनामी प्रॉपर्टी होल्ड किया जा सकता है. सो दैट इज हाउ ही हैज समड अप. Let's see what the Supreme Court. Yeah. But interesting, sir, as you said, this is a evolving law. So we kya bolega ultimate Supreme Court or kya sarkar karega? Yes. देखिए बहुत कुछ मैं मानता हूँ सरकार की पॉलिसी फ्रेमवर्क पे भी चलता है, भले ही हमारी जुडिशरी को इंडिपेंडेंट है, इंडिपेंडेंस होना चाहिए, बट अल्टीमेटली इंडिपेंडेंस द जुडिशरी इज आल्सो रिप्रेजेंटिंग द विल ऑफ द कंट्री, ऑफ द पीपल ऑफ द कंट्री, एंड पार्लियामेंट इज सपोज टू एक्सप्रेस द विल ऑफ द पीपल ऑफ द कंट्री. सो इन ए वे समटाइम्स कोर्ट्स आल्सो एक्सप्रेस द विल ऑफ द पार्लियामेंट, सो दे आर आल्सो लुकिंग अपॉन द पॉलिसी फ्रेमवर्क, व्हाट इज द नीड ऑफ द कंट्री. सो दैट्स हाउ लॉ कैन बी इंटरप्रेटेड एट टाइम्स. Practically speaking, theoretically, academically.